हेलो। हाँ, हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं जा रही हूँ नाम से, जो कि मेरा स्कूटी का टायर चेंज करेगा और देखिएगा, थोड़ा बहुत काम भी है। तो मेरा साथ बने रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए, एंड तक देखिए। यहाँ तो बहुत ही बारिश हो रहा है, पता नहीं आप लोग हमें बारिश हो रही है क्या। तो यहाँ में आ गया मेरा सवारी, अभी जाते हैं। ये तो टेंगा पानी कमू खाम का पानी तो पूरा गंदा हो गया। इतना दिन बारिश हुआ, पानी गंदा हो गया। तो फाइनली मैं पहुंच गई, इतना बारिश खाने के बाद में। बहुत ज़्यादा बारिश नहीं है, छोटा छोटा बूंदे बूंदे खाए। तो उसके बाद मैं पहुंच गया नामसाई। नामसाई में ठीक से, वाह, ये कैंडल का अगरबत्ती का गन बहुत बढ़िया है। पानी पीने मन हो रहा है हमको, बहुत खराब। तो हमको पानी में आना मिला भी नहीं। हेलो। हाँ हाँ, हीरो ने कांसा बन गया। हाँ नहीं। और यहाँ में आ गया मैं स्कूटी का टायर चेंज करने के लिए। दो ठो दुकान मतलब पूछा है, खोला नहीं था, तो लास्ट में एक ठो को मिला है। यहाँ में अभी मेरा स्कूटी का टायर जो चेंज कर लेगा, 1 साल से ज़्यादा हो गया। उसका मतलब समझ में आ रहा है कि ये स्कूटी जो कितना डोरा है। तो मतलब पूरा पतला हो गया। तो उसके लिए सोचा कि मतलब एक ही बार चेंज ही कर लेता है, कौन फिर पंचर बनाते रहेगा। ओके, तो देखता है। अभी बारिश भी यहाँ हो रहा है, हल्का हल्का सा, थोड़ा देर देता है फिर रुक जाता है। कर करके आदत हो गया ना। हम लोग को तो खोलो बोल से खोल ही नहीं सकेगा। मशीन से भी ज़्यादा जल्दी होता है ये छोटा मोटा काम। मशीन पे लगा वो पलेगा बोल के मूड होता है, फिर देखते बहुत धीरे धीरे बढ़ता है, तब तक मूड खत्म हो जाता है। स्कूटी से ना, हाँ, 7 मिलियन ना।
यहाँ है, कहाँ है निकलेगा, आगे निकलेगा। तो अभी हम लोग यहाँ से जा रहे हैं थोड़े से आगे आगे की और। बारिश हो रहा था, आज से थोड़ा रुक गया। क्या हो गया? क्या टायर है? शेयर अच्छा ही ओ हो गया। यस, जाते हैं फिर आते हैं। मैंने कपड़ा खरीदेगा ना, पतला पतला वाला कपड़ा खरीदेगा। अभी हम लोग सुबह सुबह आ गए यहाँ में, पता नहीं क्या से करने आया है। कहाँ से? यहाँ से कि वहाँ? ओपन टू डोर, ओपन टू। ऐसे करके बोला ना, कभी सास भी बहुत ही लेकर छोटी जिंदगी जैसा। आज हमको सच्ची में कांसा ही लग रहा है। तो अभी हम लोग यहाँ से निकलते हैं। हम लोग का तो हो गया। आया बारिश नहीं दे रहा है, ऊपर भी इतना गर्म है। निकाली उधर इसका घाटा। कितना छोटा होता है। अभी मेरा दोस्त का मतलब एक ब्लॉग शुरू कर देने के लिए, मतलब यहाँ में क्रिएट कर दे रहा है। ये इसका नया ब्लॉग शुरू होगा। अपना ब्लॉग का नाम तो बोलो। सोनास टिंडियास ब्लॉग। सोनास टिंडियास ब्लॉग, ये मेरा दोस्त का ब्लॉग का नाम है। तो कोई भी मतलब इसमें सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना सोनास टिंडिया ब्लॉग को फॉलो जरूर कीजिए। हाँ, फॉलो ज़रूर कीजिए इसमें। अभी मेरा यहाँ में काम हो रहा है, दोस्त का मतलब ब्लॉग खोल देना। छोटा मिनी से शुरू कर रहे हैं। हाँ, सीख रहे वाला ये मिनी से मेरा दोस्त से सीख रहा है। ये तो प्रो हो चुका है ना। इतना प्रो नहीं है। अभी क्या करें, दोस्त से सीखना पड़ेगा। हाँ, दोस्त से आप लोग भी देखिए मेरा यूट्यूब चैनल। हाँ, वही अभी ये शुरू कर रहे हैं, तो यही मैं उसको सिखा दे रहा है थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा। मैं भी कोई प्रो नहीं है। आगे में आया था, मतलब खोल के नहीं हुआ, तो घर में गया, खाना सब्जी पकाया, फिर से आया। ये दोस्त को मतलब चैनल, उसका यूट्यूब चैनल खोल दिया। अभी टाइम हो गया है 8 बज गया, 8 बजने वाला ही हो गया। तो हमको भी अभी यहाँ से निकलना पड़ेगा। तो इसका खोल के हो गया। इसका चैनल का नाम है सोनास टिंडिया। तो वीडियो को कैसा लगा? वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।